अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने दुआ दी, कहा ए अल्लाह उस मर्द पे रहम फरमा जो सुबह नमाज के लिए अपनी बीवी को जगाता है। कहा ए अल्लाह उस औरत पर रहम फरमा जो सुबह नमाज के लिए अपने शौहर को जगाती है। वो मेरे दोस्तों, अल्लाह का फर्ज अदा करने का टाइम है और मेरे घर में मेरे अहले खाना, मेरे बच्चे सो रहे हैं। मेरी जिम्मेदारी तो ये थी कि मैं उनकी नींद ना देखता, शरीयत का कानून देखता, उठो वक्त नमाज है। लेकिन वो ये जरा देर से आया है, ये रात को जरा जागता रहा है, इसके पेपर्स के दिन। अब क्या बात कर रहे हैं आप? अपने घर के अंदर भी एक निजाम नहीं बना सकते? मैं तो उन बुजुर्गों को जानता हूं जो कहते थे पुत्र आज मेरे लिए खाना ना बनाना, अगर तू नमाज के लिए बर वक्त नहीं उठ सकती तो मेरा बेटा मेरे खाने का तो गुजारा हो जाएगा, मैं होटल से भी खा लूंगा,